अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सब मेरे दोस्त। ये आज एक और ZMR गाड़ी आई है हमारे गैरेज पर। इसको पूरा फुल कलरिंग मॉडिफाई करना है। और ये ZMR तो आपने देखे उस दिन मैंने ब्लॉग में डाला है। आज इंशाल्लाह दोनों गाड़ियाँ ओपन हो जाएंगे, तो आपको दोनों गाड़ियों की ओपन करने के बाद वीडियो डालूंगा इंशाल्लाह। तो गाइस प्लीज़ जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें जल्द से जल्द, लाइक और शेयर करें और कमेंट करने ना भूलें। बाकी तो इंशाल्लाह गाड़ियों का काम चालू है। ये गैरेज है हमारा।